अच्छी बात क्या करूँ, रिव्यू में शेयर कर रहा हूँ। अभी मेरे को इस राइड में इतना कुछ इशू फेस हुआ है कि अभी मैं बुरे ही पॉइंट बता सकता हूँ आपको। हेलो जी, मेरा नाम शेखर है और मैं रांची से हूँ। अभी फिलहाल मैं नेपाल के लोअर मुस्टैंग में खड़ा हूँ। यहाँ से मुक्तिनाथ टेम्पल 5-7 किलोमीटर है। मैं मुक्तिनाथ सोलो राइड कर रहा था, तो मुझे लगा कि क्यों ना बाइक का एक रिव्यू शेयर कर दिया जाए आपके साथ इस प्यारे से नजारे के साथ, क्योंकि मैंने अभी इस राइड पे बहुत सारे इशूज फेस किए हैं। अभी तक मैंने कुछ 13,000 किलोमीटर चला लिया है। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि क्या अच्छी है, क्या बुरी है और क्या क्या चीज इसमें सुधार करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो शुरू करेंगे हम पहले बाइक के अच्छे पॉइंट से। बाइक में नो डाउट बहुत ज्यादा पावर है, बहुत ज्यादा पावर। मतलब आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगेगा कि पावर की कमी है, ऐसा कुछ भी नहीं लगेगा। चाहे आप कोई सा भी टेरेन में चले जाओ। अरे यार, रिव्यू दे रहा था, अच्छी बातें बता रहा था, एक बुरी चीज दिख गई। इंडिकेटर का जो ये होता है ना ग्लास, उसमें पानी चला गया। बताओ भाई, थोड़ा थोड़ा ही बारिश हुआ था और पानी चला गया, तो एक दिक्कत अभी दिख गया मेरे को। अच्छी पॉइंट में और बताओ तो मैं बाइक की सस्पेंशन बहुत अच्छा है, जो कि सोवा का आता है। नो डाउट बहुत अच्छा है। आप किसी भी टेरेन में चले जाओ, आपको मजा ही आने वाला है। ब्रेकिंग बहुत अच्छा है। अगर आप रॉयल एनफील्ड का ओरिजिनल ब्रेक पैड रखते हो तो ब्रेकिंग बहुत बढ़िया मिलेगा आपको, एकदम टॉप नॉच क्वालिटी का मिलेगा। मैंने पीछे का चेंज कराया था, एक कोई थर्ड पार्टी आफ्टर मार्केट ही खरीदा था। मैं आपको कंपनी का नाम वगैरह बता दूंगा। 3-4 हजार किलोमीटर तक तब भी आपको ठीक लगेगा। और ब्रेकिंग आपको प्रॉपर हिमालयन की जैसा जैसा इसका पहले का ब्रेकिंग था ना, वैसा भी मेरे को नहीं मिलता, तो मैं सजेस्ट भी नहीं करूंगा कि ऐसा कुछ आप लगवाओ। और एक चीज याद आ गया, ब्रेक पैड इसका इतना महंगा आता है ना, तभी जाके आपको आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ता है। 3200 का एक आता है, दोनों लगाएंगे तो 64-6300 का आता है, जो कि बहुत महंगा हो जाता है। ब्रेक पैड से रिलेटेड मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर आप लगवा भी लेते हो इनकेस आफ्टर मार्केट। मैंने लगवाया था, वर्षा करके एक आता है LRL मोटर का, तो बहुत अच्छे से ध्यान रखना क्योंकि वो आधे दाम में मिलता है। ओरिजिनल आपको 3000-3200 के आसपास मिलेगा, और जो LRL मोटर वाला है जो भी आफ्टर मार्केट है 1000-1500 में मिलते हैं, मतलब आधा प्राइस में मिलता है। आप समझो कि उसी टाइप का उसका क्वालिटी भी होता है। जो आप ओरिजिनल लगवाओगे उस पे आपकी बाइक लगभग 6 से 7 हजार किलोमीटर तो मैंने चला लिया था, अगर आप अच्छे से चलाते हो तो, ब्रेकिंग आपको अच्छे से आती है तो। और अगर यही सेम मतलब सेम राइडर LRL मोटर वर्षा वाला यूज करे, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ये मुश्किल से मुश्किल 4000 किलोमीटर चला है। और 4000 किलोमीटर में जो हालत हुई है, मैं आपको भी दिखाता हूँ एक इमेज अटैच करके। तो मैं बोल रहा हूँ कि आप टाइम टू टाइम जरूर से चेक करिएगा। ब्रेकिंग तो आपको प्रॉपर नहीं मिलेगा, लेकिन घिसता भी बहुत जल्दी है। तो आप समझ लो कि LRL मोटर वाले से आपको मिलेगा 3500-4000 तक आप कर सकते हो। ऑफ रोड में जाओगे तो आप मान लो 3000-3500, उससे ज्यादा नहीं जाएगा। तो 1000-1500 रुपये बचाने के चक्कर में आपको एक तो हिमालयन का जो ब्रेकिंग है वो नहीं मिल रहा है, जो कि बहुत बढ़िया होता है। तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप वो यूज करो, लेकिन कर सकते हो। इसी नेपाल राइड से मैं वापस आ रहा था। पटना से रांची मेरे घर की डिस्टेंस मान लो 350 किलोमीटर है, और 350 किलोमीटर में लास्ट मैंने पटना में चेक किया था 20% के अराउंड बचा हुआ था ब्रेक पैड, और घर पहुंचते पहुंचते उसका ये हाल हुआ। मतलब समझो कि ब्रेक प्लेट तक मेरा खत्म हो गया। 1500 में बचाने के लिए लगवाया था, और अभी 3000 का ब्रेक प्लेट लगवाना पड़ा। तो ये जरूर से ध्यान रखिएगा। और अभी अच्छी बात क्या करूँ, रिव्यू में शेयर कर रहा हूँ। अभी मेरे को इस राइड में इतना कुछ इशू फेस हुआ है कि अभी मैं बुरे ही पॉइंट बता सकता हूँ आपको। तो जो मेरे लिए पहला पॉइंट है ना, ये है कि बाइक बहुत भारी है। ठीक है, बाइक तो आरी वालों ने अपने अनुसार बनाया, पर फिर भी अगर लाइट वेट होता ना, थोड़ा 10-15 किलो भी कम होता ना, तो शायद बहुत बड़ा इम्पेक्ट पड़ता है इसका इस चीज पे। तो अभी ऐसा है कि कल मैं एक वाटर क्रॉसिंग में बहुत बुरा फंस गया था सोलो राइड। ये टॉप बॉक्स आगे मैंने एक टैंक बैग लगाया हुआ है, बाकी और कुछ भी नहीं, तो फंस गया था। वेट थोड़ा कम होता तो मजा आता। दूसरा पॉइंट ये है कि यहाँ पे इसका दिया हुआ है पासिंग लाइट, ये गोल गोल सा जो बटन आता है। भाई ये गोल गोल बटन का कोई मतलब ही नहीं है। पास देने के लिए आपको समझ रहे हो, यहाँ होना चाहिए जो सारे बाइक में होता है आगे, ऐसा होता, ऐसा होना चाहिए। तीसरा चीज, बाइक की इंजन बड़ी है, पावर ज्यादा है, ये बहुत बढ़िया चीज है। लेकिन दूसरा इसका दिक्कत ये है कि जब आप लंबे समय तक गाड़ी चलाते हो और सिटी ऑफ रोड वगैरह में ना, बहुत ज्यादा हीट हो जाता है इंजन। और उसके बाद जो आपके पैरों की बैंड बजने वाली है, आप समझ लो कि पक जाएगा पैर, लिटरली पक जाता है भाई। 36 डिग्री टेम्परेचर था बिहार के कुछ हिस्सा और नेपाल के कुछ हिस्सा में, पोखरा तक 31। भाई बहुत बुरा हाल था वहां तक। नेक्स्ट में बताओ तो बाइक की हेडलाइट बेकार भाई, एकदम बेकार। अगर आप पूरा खुला रास्ता में चल रहे हो ना, तो आपको लगेगा ठीक है इससे बढ़िया लाइट ही नहीं है, लेकिन लाइट बहुत बेकार है, आपको एक्स्ट्रा लाइट लगवाना ही पड़ेगा। अभी तक मैंने बाइक को रो ही रखा हुआ था इस राइड से पहले तक। रॉयल एनफील्ड का क्रैश गार्ड लगाया था, जो कि बहुत बेकार है। अभी मैंने मोटो टॉर्क का लगाया है, वो भी बेकार ही है, नीचे से टूट गया पता नहीं कैसे। बाकी तो ठीक है, लेकिन नीचे वाला एक पोर्शन टूट चुका है। एक चीज और है कि बिना मडगार्ड एक्सटेंडर के बाइक चलाना ऑफ रोड में बहुत ज्यादा मुश्किल है। ऑफ रोड में तो चलो फिर भी मैनेजेबल है, धीरे धीरे चलते हो। हाईवे में अगर बारिश हो गया ना, पूरा पानी का छींटा टैंक बैग आपके शकल तक पड़ता है। ये चीज वैसे अभी आफ्टर मार्केट आने लग गया है, तो आप लगवा के वो ठीक कर सकते हो। केदारनाथ राइड में मेरे को वाइब्रेशन वगैरह फील नहीं हुआ था, लेकिन अभी थोड़ा वाइब्रेशन भी फील हो रहा है। और सबसे बड़ी बात भाई, इंजन से आवाज आ रहा है।
आवाज आया इंजन से। 2-3 हजार किलोमीटर पहले से मैंने सर्विस सेंटर वालों को बोला भी था, बट वो बोलते हैं कि नहीं ये तो नॉर्मल है, ये तो नॉर्मल है। ठीक है, तुम्हारे आरई में होता है, लेकिन इसको ठीक तो करने की कोशिश करो। तुम सीधा बोलते हो कि नहीं ये तो आ ही नहीं रहा आवाज। इंजन नॉइज रॉयल एनफील्ड के बाइक में बहुत ज़्यादा कॉमन है, खास करके बड़ी सीसी की बाइक में। तो हिमालयन 450 जिनके पास भी है उनको पता होगा कि इंजन नॉइज टेपेट की आवाज़ से आता है, टेपेट ही बोलते हैं ना, तो उससे आता है। और ये फिक्स होगा सिर्फ फोर्थ सर्विस में। अभी जस्ट मैंने फोर्थ सर्विसिंग करवाया है, और थर्ड सर्विसिंग में मैंने बताया था उनको कि इंजन नॉइज आता है, ये ठीक कर दो। तो उनमें से किसी एक ने मेरे को टाल दिया ये बोलकर कि भाई फाइनल सर्विस जो होता है फोर्थ सर्विस, उसमें ये चेंज होगा। जबकि आपको ये थर्ड सर्विसिंग में ही कराना है। 10,000 किलोमीटर के अंदर अंदर ही रॉयल एनफील्ड वाले फ्री में करके देंगे। अगर उसके बाद आप करवाते हो तो आपको चार्जेस पे करना पड़ेगा। 684.2 किलोमीटर, 41.5 का माइलेज, 49 का एवरेज, 123 मैक्स स्पीड। और मैं कुछ ऐड करना चाहूँ तो मैं ऐड करूंगा अच्छी बातें जो कि रॉयल एनफील्ड हिमालयन 450 में आपको मिलती है। पहला, माइलेज बहुत तगड़ा मिलने वाला है। मतलब मैंने बहुत सारी बाइक की रिव्यूज देखी है और कंपनी की बाइक, आपको 30 से नीचे का माइलेज मिलेगा। 200 सीसी के इंजन में भी वही सेम दिक्कत है, लेकिन हिमालयन के साथ ऐसा नहीं है। मैं जैसा चलाता हूँ, आप मेरे ब्लॉग्स देखते हुए तो आपको पता होगा, मैं अच्छा खासा चलाता हूँ, और उसके बाद भी मेरे को माइलेज 30+ हमेशा मिला है। और इस राइड में तो भाई क्या बवाल है। और एक चीज, बाइक की ग्रिपिंग, टायर की ग्रिपिंग रोड में इतना बढ़िया है कि आप समझो कि आप 120 130 मतलब 100+ एकदम आराम से चला सकते हो। आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि बाइक बहुत तेज चल रही है या फिर ओबल कर रहा है, रोड छोड़ देगा, ऐसा कुछ नहीं भाई। तगड़ा। बाइक भारी है तो एक ये बेनिफिट होता है कि रोड में पूरा पकड़, मतलब रोड और टायर का ग्रिपिंग बहुत बढ़िया होता है। और एक लास्ट पॉइंट जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बाइकर के लिए, एक राइडर के लिए और एक शौकीन के लिए, बाइक का रोड प्रेजेंस बहुत बढ़िया है, बहुत तगड़ा है। मतलब आप समझो कि जब बाइक फुल लोडेड होता है ऐसे टूरिंग टाइप, तो भाई क्या रोड प्रेजेंस मिलता है। इसका मतलब समझो कि लोग बिना मुड़े रह नहीं सकते हैं, देखेंगे ही देखेंगे। ट्रैफिक में खड़े हो जाओगे तो आप एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाओगे। साथ ही साथ मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ कि अगर आप कोई भी एक्सेसरीज लगवाते हो तो आरी का नकल गार्ड मत लगवाना। 4400 रुपया का आता है, जिसका फिटिंग एकदम टट्टी बेकार। आप आफ्टर मार्केट 2000 रुपये का लगाओ, एक नंबर बढ़िया चलेगा। बाकी सब तो बढ़िया है जी। अगर आप भी हिमालयन ओन करते हो तो आप बताओ कि आपने क्या क्या इशू फेस किया है। मैंने तो अपना बता दिया। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, ज्यादा अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा। अपने उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा जिनको हिमालयन लेना है, और है तो उनको बता दीजिए कि ऐसा ऐसा दिक्कत आता है भाई, तुम देख लो। बाकी बढ़िया है जी, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय शंभू।